बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कैसे हैं आप? होप आप सब ठीक होंगे, अल्लाह को खुश होंगे। तो आज मैं इसी टॉपिक की वीडियो बनाया जिसकी आप वो दिनों से वेट करेंगे, अपनी डिश वॉशर की। तो कुछ दिनों बाद हमने कुछ दिन पहले ये डिश वॉशर ली थी। तो ये टू कलर थी, ये ग्रे वाली और एक वाइट वाली। तो हमें ग्रे वाला ज्यादा अच्छा लगा तो हमने ये मंगवा ली। तो फिर जो है ना वो तो हमने नेट में इसका रिव्यू चेक किया तो वो सारे इंडियन थे। तो मैंने आज सोचा कि आज मैं पाकिस्तानी वाली बना लूं रिव्यू। तो ये इसका इधर स्विच ऑन किया हुआ है, मैं अंदर से आपको तो दिखा सकता हूँ। हाँ, ये वाटर इनलेट और ड्रिल। तो अंदर से ये इस तरह हमने स्पून तो मैं इसमें तो बर्तन ऑलरेडी है क्योंकि मैं नहीं डाल सकता, मेरी मम्मा ने डाल दिए थे। तो इधर स्पून फॉक्स वगैरह हैं। ये है, ये ग्लास, ये मग बॉक्स और ये भी एक बॉक्स है। तो ये और ये उसका क्या है, ये छोटा सा बर्तन और छोटा सा ये छोटा सा क्या कहते हैं, बाउल। ये भी एक बड़ा सा बाउल है जिसमें हमने पॉपकॉर्न बनाए थे। और ये प्लेट्स और ये नीचे हो गया। तो ये फ्राई पैन और ये है इसका कैप। तो ये है इसका कैप, ये बस शीशे की प्लेट है। इसमें बहुत सारे बर्तन रख सकते हैं। हमारी फैमिली छोटी है तो इसी वजह से हमने थोड़ी और ला के बर्तन रख दिए थे। तो इसमें बहुत सारे बर्तन डाल सकते हैं। तो ये इस प्लेट पे सांडा गए तो ये बिल्कुल साफ हो जाएगी और ड्राई हो जाएगी। तो इसके अंदर हमने टैबलेट डाली है, वो डाली हुई है तो इसी बट वो खराब होगी थोड़ी है तो इसी वजह से। तो ये टैबलेट हमने डाल दी हुई है उसमें। तो अभी मैं रिंग सेट दिखाता हूँ। ये है रिंग सेट, ये जो भी करेगा ये रिंग सेट। वेट करेंगे, मैं एक मिनट के लिए इधर। तो ये खुल गया, तो ये डालता हूँ, डल गया। अब जो है बंद करता है इसको। ये हो गया बंद। तो ये है इसका शावर जिसमें से पानी आएगा। और तो ये बंद कर देते हैं हम। तो ये इस तरह बंद कर क्या ये भी सी है। तो अब इसको बंद करते हैं। तो इसको इधर रखते हैं। ये ऑन किया, इसमें 9 प्रोग्राम्स हैं। ये मैं आपको सारे प्रोग्राम्स दिखाता हूँ। ये 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो हमने ये 3 आवर्स का और 18 मिनट्स का, ये 50 है, ये 50.3। तो ये वाला हमने गाना है। तो हमारे बर्तन थोड़े हैं तो हमने ये 58 वाला गाना है। तो इधर से 58 वाला लाता हूँ। ये अच्छा, तो ये स्टार्ट कर दिया हमने। तो ये आप देख सकते। तो ये आप छोटे बच्चों को प्रेयर ना करने दें, मैं प्रेयर के लिए, क्योंकि मैं बड़ा हूँ लेकिन मैं थोड़ी शरारती भी करता हूँ, लेकिन अपनी तो ये मैं थोड़ा नॉटी होता हूँ लेकिन मैं शरारती अब कम करता हूँ। तो अब मैं अच्छा बच्चा हूँ, स्मार्ट हूँ। और जो है तो छोटे बच्चों को इसके पास आने नहीं देना। तो आज की वीडियो इधर ही एंड होती है। तो कल मिलेंगे अगली वीडियो के साथ।